हाय फ्रेंड्स गुड इवनिंग। आज हूँ सोमवार संध्या। आज संध्या समय देश दुनिया राज्यर अनेक गुरुत्वपूर्ण खबर गुड़िक आसी सहित आसूची सबुठार बड़ महाबात्या 265 किलोमीटर बेगर पवन बहब। आज कोरोना ताजा अपडेट हो सहित सुना चांदी अपडेट हो संपूर्ण खबर गुड़िक पाइबापी हेले भिडियोटी को संपूर्ण देखिले आज संध्यार समस्त खबर गुड़िक जानीपारे। डेली डेली यही नुआ नुआ अपडेट पाइबापी आम चैनल को सब्सक्राइब करनी पाखे बेल आइकन प्रेस कर दिंतु जहाँफल आमर जब भी नुआ नुआ भिडियो आसो आप सर्वप्रथमे देखिपारे। नंबर 1 आज दिल्ली में संपूर्ण लॉकडाउन। देशर राजधानी दिल्ली में काया मेलाउची कोरोना। आज दिन में चिन्हट होती दिल्ली में 25,000 अधिक संक्रमित। यापर कटकणा को कड़ाकड़ी करिसेंती दिल्ली सरकार। आज राति सप्ताह पर्यंत संपूर्ण दिल्ली को लॉकडाउन करा जाउची। आसंता सोमवार पर्यंत यही कर्फ्यू बलवत्तर रहिबो। दिल्ली राज्यपाल और मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल कोविड स्थिति समीक्षा करने पर यह निष्पत्ति नहीं। कर्फ्यू बेले आवश्यकता सेवा जारी रहिबो। घरे लोक मैंने ऑफिस काम वर्क फ्रॉम होम करेंगे। पूर्वर वर्धित संक्रमण को दृष्टि रखी दिल्ली में एप्रिल 30 पर्यंत सप्ताहांत कर्फ्यू बलवत्तर रही। सेहीपरि राति 10 रु सकाळ 5टा पर्यंत रात्रिकालीन कर्फ्यू मध्य रही। एवं संक्रमण को नजर रखी संपूर्ण दिल्ली को लॉकडाउन करिसेंती दिल्ली सरकार। नंबर 2 पिपिली उपनिर्वाचन पर सानी विज्ञप्ति जारी कला राज्य मुख्य निर्वाचन अधिकारी। पिपिली उपनिर्वाचन पर सानी विज्ञप्ति जारी करिसेंती राज्य मुख्य निर्वाचन अधिकारी सूचना मुताबक पिपिली उपनिर्वाचन समस्त प्रक्रिया मे 18 तारिख सुधा शेष होब। एप्रिल 26 रे नामांकन दाखलर शेष तारिख होइथिबा बेले एप्रिल 27 रे नामांकन पत्र जांच करा जिवो। यह सहित एप्रिल 29 तारिख रे नामांकन प्रत्याहार शेष तारिख रखा जाइछि। यह परे मे मास 13 तारिख रे भोट ग्रहण होब। तेबे मे 18 तारिख सुधा निर्वाचन प्रक्रिया सरिबो बोली राज्य मुख्य निर्वाचन अधिकारी विज्ञप्ति माध्यम सूचना देइचंती। नंबर 3 आज अंतरराज्य बस चलाचल उपरे लागिला कटकणा। अंतरराज्य बस चलाचल उपरे कटकणा जारी करिसेंती ओडिशा सरकार। आज बाहर राज्य को ओडिशा रू कौनसी बस आसीपर नहीं किंबा ओडिशा रू राज्य बाहर को बस जापर नहीं। से भली राज्य भितर बस चलाचल करिबो किंतु कटकणा भितर बस गुड़िकर जेतिकी सीट रही सेतिकी यात्री यातायात करें। ठिया होई कौनसी यात्री बस रे यात्रा करें नहीं। सेहीपरि कार और ऑटो रिक्शा रे केवल 2 जन यात्री ही यात्रा करें। अर्थात ड्राइवर को मिसाई 3 जन यात्री परिवहन करें ऑटो रिक्शा एवं कार रे। नंबर 4 आज समस्त शिक्षानुष्ठान गुड़िक बंद। आज स्कूल रे पाठपढ़ा बंद। क्लास हेबनी कि पिला आसबेनी। कोरोना संक्रमण वृद्धि पाउथिबारु एप्रिल 19 माने आज समस्त शिक्षानुष्ठान लगी एसआरसी निर्देशावली रे स्पष्ट करा जाइछि स्कूल आज बंद रहिबो। शिक्षानुष्ठान संपर्क में सविशेष गाइडलाइन संपृक्त विभाग जारी करिबो बोली एसआरसी स्पष्ट करथिले। जहाको आधार करी उच्च शिक्षा विभाग वैषयिक शिक्षा विभाग स्वतंत्र गाइडलाइन जारी करि सारिचंती। तेबे स्कूल संपर्क में निष्पत्ति नेबाको विद्यालय और गणशिक्षा विभाग को दायित्व दिया जाइथिबा बेले ए पर्यंत विभाग कौन स्पष्ट करी नाही। जेउथिपाई राज्यर लक्षाधिक शिक्षक और शिक्षयित्री कर्मचारी माने एबे द्वंद्व रे पड़िचंती। कोरोना काल रे किभଳି भाबरे स्कूल चलिबो यह वर्तमान सुधा स्पष्ट होइनी। नंबर 5 भारत को विमान चलाचल बंद कला हांगकांग। भारत को हांगकांग विमान आउ उड़िबो नाही। एप्रिल 20 रु 2 सप्ताह पर्यंत दुई देश मध्य विमान चलाचल को बातिल करिछि हांगकांग प्रशासन। हांगकांग रु रविवार दिन चिन्हट होइतिबा 30 नुआ आक्रांत मध्य 29टी केवल रही विदेश आसीथिबा कोरोनार नुआ स्ट्रेन। यापर हांगकांग प्रशासन एपरि निष्पत्ति नेइचंती। भारत सहित पाकिस्तान और फिलिपाइन्स को मध्य विमान चलाचल को बातिल करिछि हांगकांग। यही 3 राष्ट्र को अति विपदजनक देश तालिकार रखी एभली निष्पत्ति नेइछि हांगकांग। हांगकांग रे एबे सुधा मोट 11,600 कोरोना आक्रांत चिन्हट होइचंती और 209 जन लोकंकर मृत्यु घटिछि। नंबर 6 राज्य में आज 4000 पार कला नुआ आक्रांत संख्या। राज्य में द्रुत बेगर बढ़ुची कोरोना।
24 ଘଣ୍टा मध्य पूरा राज्यरू 4445 जन नूतन आक्रांत चिन्हट होइचंती। तेबे एही समय मध्य राज्य में 4 जन लोक कोरोना रे मृत्युवरण करिसंती। सुंदरगढ़ जिल्लारू आज 2 जन मृत्युवरण करिथिया बेले केन्दुझररू जणे झारसुगुड़ारू जणे व्यक्ति आज मृत्युवरण करिसंती। सेहीपरि संक्रमण रे आज सर्वाधिक रही सुंदरगढ़ जिला। सुंदरगढ़ जिले में आज 722 जन नूतन आक्रांत चिन्हट होइचंती। यह पछकु रही खोर्धा 587 एवं नुआपड़ा रही या पछकु 437 नुआ आक्रांत। अवशिष्ट 13 जिले में आज 100 रु अधिक आक्रांत चिन्हट होइचंती। नंबर 7 पुरी श्रीमंदिर में आज 50 जन कोरोना आक्रांत चिन्हट। पुरी रे अणआयत होउची कोरोना। पुरी श्रीमंदिर सहित जड़ित एपर्यंत मोट 50 जन व्यक्ति कोरोना रे आक्रांत होइचंती। ए नै सूचना देइचंती श्रीमंदिर उन्नयन प्रशासक। एमानक मध्यरु 22 जन सेवायत और तांको परिवार कोरोना रे आक्रांत होइचंती। आउ 19 जन जोता स्टैंड कर्मचारी 9 जन श्रीमंदिर कर्मचारी बोली सूचना मिली। तेबे एही संख्या आहुरी वृद्धि पाइबार आशंका रही कारण कुंभ मेलार पुरी को 16 जन फेरिचंती। एमानक मध्यरु 15 जन नमूना परीक्षा कर 2 जनकर नमूना नेगेटिव आसीथिया बेले 13 जनकर रिपोर्ट आसी नाही। तेबे आउ 2 जन ए पर्यंत कोविड टेस्ट कराई नाहंती। अन्य पक्षरे आज ठारू श्रीमंदिर पई लागू होईची नुआ एसओपी। नंबर 8 कोरोना जोगु बंद है लिंगराज महोत्सव। लिंगराज मंदिर प्रवेश उपरे कटकणा लगाई भुवनेश्वर महानगर निगम। परवर्ती निष्पत्ति पर्यंत भक्त माने मंदिर को प्रवेश करें नहीं। कोरोना कटकणा को दृष्टि रखी चलित वर्ष लिंगराज महोत्सव हेब नहीं। एने लिंगराज सांस्कृतिक प्रकाशनी पक्षरु आज एक सांबादिक सम्मेलन में घोषणा करा जायछि। प्रतिवर्ष रुकुणा रथयात्रा समय रे 6 दिन व्यापी यह महोत्सव अनुष्ठित होता है। महोत्सव रे ठाकुरंक सम्मुख रे कलाकार माने नृत्य परिवेषण करिथांती। सेपटे रथयात्रा पूर्व राति रे मुक्तेश्वर मंदिर परिसर रे थिबा मरीचिकुंड पानी अणा जाई रथ प्रतिष्ठा हुए। प्रथम कलसी पानी प्रतिष्ठा पाई आसीबा परे एही पानी को निलाम करा जाए। तेबे गत वर्ष परे ए वर्ष मध्य एही पानी को निलाम करा जिवो नाही। कोविड जोगु एही निलाम प्रक्रिया बंद रखा जायछि। नंबर 9 देश में पुणी रेकर्ड भांगिला कोरोना। प्रतिदिन रेकर्ड भांगुची कोरोना संक्रमण संख्या देश में। गत 24 घंटा मध्य पूरा देश में 2,73,810 जन नूतन आक्रांत चिन्हट होइचंती। जहाँकि देश में कोरोना आसिबा दिन ठारू कौनसी गोटे दिन यह होउची सर्वाधिक रेकर्ड। नुआ संक्रमित को मिसाई देश में ए पर्यंत मोट आक्रांत संख्या 1,65,61,919 रे पहुंची। महाराष्ट्र आज सर्वाधिक 68,000 नूतन आक्रांत चिन्हट होइचंती। सेहीपरि दिनकरे आउ 1,619 जन आक्रांत मृत्युवरण करिसंती। ए पर्यंत देश में मोट 1,78,659 जनकर मृत्यु हो सारिलाणी। नंबर 10 कोविड काल में औषध एवं स्वास्थ्य उपकरण उपर नजर। गठन है राज्यस्तरीय कमिटी। कोविड उपकरण परिचालना तदारख और औषध कलाबजारी उपर नियंत्रण पाई गठित है राज्यस्तरीय कमिटी। कोविड चिकित्सा संबंधी आवश्यक औषध और उपकरण जेपरी राज्य में कलाबजारी न हुए से कमिटी नजर रखिबे। यही कमिटीर अध्यक्ष अछंती क्राइम ब्रांचर एडीजी YEK जेठुआ। एने ओडिशा औषध नियंत्रक सहित कथा होइचंती क्राइम ब्रांच एडीजी विस्तृत आलोचना मध्य करिसंती। कोविड औषध उपकरण कलाबजारी रोकिबा दिगरे स्वतंत्र रणनीति प्रस्तुत करा जाउची। नंबर 11 ताती रे सिजुची सारा ओडिशा। आज भी कालबैशाखी रही। सारा राज्य में जारी रही ताती लहरी। उपकूल ठारू आरंभ कर पश्चिम ओडिशा पर्यंत प्रबल गरम अनुभूत होउची। राज्यर 40 डिग्री उपर 5 सहर तापमात्रा रही। 42 डिग्री सहित टिटलागढ़ राज्यर सबुठारु उत्तप्त सहर पलटिची। अन्यपटे आज 16 जिले में कालबैशाखी सहित 19 जिला को वर्षा संभावना रही। राज्यर उत्तर अभ्यंतरण और उपकूल में प्राय 16टी जिले में आसंता 24 घंटा मध्य वर्षा संभावना रही। घूर्णिझड़ संभावना रही बोली भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर सतर्क सूचना जारी करा जायछि। सूचना मुताबक आज बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, गजपति, गंजाम, खोर्धा, पुरी, नयागढ़, ढेंकानाल, मयूरभंज, रायगड़ा, कोरापुट और केन्दुझर प्रभृति जिले में वज्रपात सहित कुआपथर वर्षा हो पारे। नंबर 12 छोटिया देशर बड़ सफलता। कोरोना मुक्त है इस्राएल देश।
गोटे पटे सारा विश्व में कोरोना महामारी काय विस्तार करिছে हेले इस्राएल एकमात्र देश निजक कोरोना महामारी मुक्त कर सारी कोरोना संबंधित समस्त कटकणा को कोहल करेছে इस्राएल बंद होइथिबा समस्त स्कूल एवं शिक्षानुष्ठान गुड़िक खोली दि जाइছে छात्र छात्री माने पुणी थरे निज श्रेणीगृह को फेरिचंती सेहीपरि सर्वसाधारण स्थान में मास्क पिंधिबा भली नियम को मध्य कोहल करिचंती इस्राएल सरकार केवल बड़ बड़ बैठक गुड़िक मास्क को बाध्यतामूलक करा जाइছে व्यापक टीकाकरण अभियान द्वारा देश में संकट दूर होइथिबा घोषणा करिছে इस्राएल सरकार। नंबर 13 कोरोना काल में रेलबाई बड़ निष्पत्ति ट्रेन जोगे ऑक्सीजन परिवहन करा जिवो। कोरोना महामारी समय रे किछि राज्य में ऑक्सीजन घोर अभाव देखा देइछि एहाको दृष्टि रखी रेलबाई एबे ऑक्सीजन एक्सप्रेस चलाइबो। ऑक्सीजन एक्सप्रेस चलाइबा पई रेलबाई एबे संपूर्ण प्रस्तुत रहितिबा रेलबाई पक्षर घोषणा करा जाइछि। नंबर 14 निर्वाचन प्रचार बंद कले ममता बनर्जी। पश्चिमबंग मुख्यमंत्री ममता बनर्जी आउ कोलकाता रे निर्वाचन प्रचार अभियान चलाइबे नहीं बोली रविवार दिन राति रे घोषणा करिसेंती। ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस नेता ट्विटर माध्यम यह घोषणा करिसेंती। राज्य में बढ़ुची कोविड-19 महामारी वातावरण एथिपाई राज्य में प्रचार को बंद करा जाइছে। या सहित एप्रिल 26 तारिख दिन गोटे दिन मात्र प्रतीकात्मक सभा करिवे बोली सूचना मिली। यह व्यतीत राज्यर समस्त जिले में ममता बनर्जी करुथिबा निर्वाचन रैली गुड़िक आउ 30 मिनिट रु अधिक हेबो नाही बोली से कहिसेंती। नंबर 15 आसुची सबुठार बड़ महाबात्या 200 किलोमीटर रु अधिक बेगर पवन बहिब। माड़ी आसुची एक बड़ महाबात्या सृष्टि करिब भयंकर परिस्थिति बन्या आशंका मध्य रही। फिलिपाइन्स उपकूल को एक बड़ बात्या मुहाईचे यह तांडव रचिपारे बोली अनुमान करा जाउची। 2021 यह प्रथम बात्या एवं यह सबुठार भयंकर बात्या बोली कहा जाउची। यह सहित लोक मानकु सतर्क रहिबा पई देशर पाणीपाग विभाग कहिছে। पाणीपाग विभागर सूचना मुताबक बात्या सुरेगी फिलिपाइन्स सागर में सृष्टि होई धीरे धीरे बाइलेग अंचल को मुहाईची स्थल भाग में लैंडफॉल करिबो। एही बात्या को सरकार 5 नंबर विपद संकेत जारी करिसेंती। यार प्रभाव में 215 किलोमीटर बेगर पवन बहिब। बेले बेले एही पवन घंटा प्रति 265 बेगर अतिक्रम करिपारे। अमेरिका विशेषज्ञ माने सुरेगे बात्या को भयंकर बात्या कहवा सहित यह 165 किलोमीटर 200 बेगर पवन बहे बोली अनुमान करिसेंती।